हेलो बच्चों, यहाँ पे देखो कितनी सारी गाड़ियाँ हैं। देखो देखो इतनी सारी गाड़ियाँ, रंग बिरंगी गाड़ियाँ हैं। यहाँ ट्रेन भी है और बहुत सारे जानवर भी है। देखो ये कितना प्यारा लग रहा है। ये इतनी सारी गाड़ियाँ हैं। आज जानेंगे हम कि कौन गाड़ी क्या क्या करती है और कैसे चलती है। देखो इतनी सारी गाड़ियाँ हैं, पूरी भर भर के इधर गाड़ियाँ हैं। और ये गन है स्पाइडरमैन की। देखते हैं इस गन से क्या होता है। ये गन किस चीज़ के लिए? तो ये गन जानवरों को मारने के लिए। देखो कैसे ढिसुम ढिसुम जानवरों को मारती है। ये चलती भी है बहुत फास्ट। ये देखो सारे जानवरों को ऐसे मार के गिरा देती है ये गन। हाँ ये देखो, ये वेरी गुड, बहुत अच्छा। चलो चलो इसको फिर से वहीं पे रख देते हैं। और दूसरी क्या है? दूसरी ये ट्रेन है। क्या ये चलती है? हाँ ये चलती है, लगता है ये चलती है। देखते हैं क्या होता है, चलती है या नहीं। अरे ये तो बहुत अच्छी चल रही है और कितनी प्यारी लग रही है चलते हुए। देखो देखो देखो, ये अपना रास्ता क्लियर करते हुए और बहुत अच्छी तरह से चल रही है। चलो बहुत अच्छे, गुड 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 गुड। ये बड़ा मज़ा आ रहा है। ये देखो देखो, ये देखने में कितने प्यारा। अरे इसका तो एक्सीडेंट हो गया। ओ नो। अब ये क्या है? ये तो एक ट्रक है। और ये क्या करती है? ये गाड़ी लोड करके सामान ढोती है। हाँ देखो देखो, ये गाड़ी में सामान ढो रही है अपना। ये गुड गुड गुड, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छे। अरे ये क्या है? अरे ये तो ट्रैक्टर है। अरे ये क्या करती है? ये अपने ट्रॉली में सामान को ढोती है। और देखो कितनी प्यारी चल रही है। ये बड़ा अच्छा लग रहा है। और ये क्या है? ये तो बस है। हाँ ये बस है। और ये क्या करती है? ये देखो कितने अच्छे से चल रही है। गुड, बहुत अच्छे। और ये क्या है? ये तो जेसीबी है और ये माटी कोड़ती है। हाँ दोस्तों, ये माटी कोड़ती है। और ये देखो कितनी अच्छी तरह से चल रही है यहाँ पे। दूसरी ओर ये क्या है? ये तो मारुति कार है। और ये देखो कितनी प्यारी लग रही है, येलो कलर की। ये देखो, अरे वाह, ये तो चल भी रही है। ये क्या है? ये तो टेम्पू है और ये रेड कलर की है। क्या? ये देखो कितनी प्यारी लग रही है, चलती है। ओ भाई, तो बहुत अच्छी तरह से चलती है। और आगे ये क्या? ये तो हेलीकॉप्टर है। हाँ ये हेलीकॉप्टर, ये देखो कितनी प्यारी तरह से चल रही है। ये बहुत अच्छा लग रहा है। गुड गुड गुड। और क्या? और ये दूसरी टेम्पू है और ये हरी कलर की है। ये भी चलती है। हाँ ये भी चलती है। देखो कितनी प्यारी तरह लग रही है दोस्तों। अरे ये क्या है? ये तो छोटा खरगोश है। हाँ ये छोटा खरगोश है। और ये क्या करता है? इसके चार पैर हैं, ये चक्के पे चलता है। हाँ ये चक्के पे चलता है। देखो कितना प्यारा लग रहा है। ये तो गाड़ी है और ये गाड़ी बहुत अच्छी तरह से चलती है। देखो ये कितनी प्यारी लग रही है। ये भी येलो कलर की और बहुत अच्छी। और ये क्या? ये तो एक छोटा बच्चा है और ये भी चलता है क्या? देखते हैं। हाँ अरे वाह, ये भी चल रहा है। और ये क्या है? ये तो एक और हेलीकॉप्टर आ गई है। ये भी बहुत अच्छी तरह से चल रही है। थैंक यू दोस्तों, बाय बाय। वीडियो